أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا وقال النبي صلى الله عليه وسلم في رواية عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا بشر أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني رواه الإمام الهمام البخاري في صحيحه صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی جنت کنیز بن کے مدینے میں رہ گئی زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی جنت کنیز بن کے مدینے میں رہ گئی پھولوں کا حسن حضرت یوسف کو مل گیا پھولوں کا حسن حضرت یوسف کو مل گیا اور خوشبو میرے نبی کے پسینے میں رہ گئی معزز سامعین مسلک آل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیرت مند غیور مسلمان بھائیوں 14 جنوری 2014 بروز منگل عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میزبانی پر سالانہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس میں آپ سے مخاطب ہونے کا شرف حاصل ہو رہا ہے میرے بھائیوں میری خوش قسمتی سمجھے یا خوش قسمتی سمجھے مجھے ٹائم ہمیشہ اسی ٹائم میں ملتا ہے میں چاہ رہا تھا حضرت قاضی صاحب آخری بیان فرمائیں بزرگ شخصیت ہیں ہم سارے ان کے بیان سے محظوظ ہوں لیکن حضرت قاضی صاحب نے الامر فوق الادب پہلا بیان فرمایا پھر میں نے خواہش کی کہ ہمارے بھائی اسلم نفیس صاحب مہمان ہیں باہر سے تشریف لائے ہیں تو وہ آخری بیان فرمائیں تو حضرت نائب امیر صاحب درمیان میں آڑے آ گئے بہرحال جیسے کیسے آپ سے مخاطب ہونے کا شرف مل گیا ہے میرے بھائیوں میں نے چند لمحات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں چند گلہائے عقیدت پیش کرنی ہے توجہ ہوگی تو میں کچھ کہہ پاؤں گا سب سے پہلے ایک بات یاد رکھیں دنیا میں جو بھی آیا ہے جانے کے لیے آیا ہے دنیا میں جو بھی آیا ہے جانے کے لیے آیا ہے ایک نہ ایک دن اس کا دنیا سے جانا ہے میرا تعلق علماء دیوبند سے ہے میرا ذوق دیوبندیت کی گفتگو ہے شیخ الحدیث دارالعلوم دیوبند شیخ الہند حضرت مولانا محمود حسن کے مایہ ناز شاگرد علامہ مناظر حسن گیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کو ایک آدمی نے خط لکھا رسول اللہ کی ایک بات پوچھی مناظر حسن گیلانی نے ایک کتاب پہ جواب دیا ہے جسے النبی الخاتم کہتے ہیں اس میں وہ لکھتے ہیں لوگوں دنیا میں جو بھی آیا ہے جانے کے لیے آیا ہے دنیا میں جو انسان آیا جانے کے لیے آیا لیکن رسول اللہ آئے ہیں چھا جانے کے لیے سبحان اللہ وہ جانے کے لیے آئے یہ چھا جانے کے لیے آئے جانے اور چھا جانے میں زمین آسمان بلکہ تاپ اور رسول اللہ کا فاصلہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے ہیں آج ہر جگہ جشن جشن کی بات ہے صبح بھی میں نے یہ بات عرض کی ہے میں تمہیں جشن منانے سے روکتا نہیں ہوں لیکن کوئی تبصرہ تو کر سکتا ہونا جشن کا معنی خوشی ہے مشن کا معنی کاز ہوتا ہے رسول اللہ کا جشن سے زیادہ مشن مبارک کو اپنانے کی ضرورت ہے ایک جشن ہے ایک مشن ہے جشن کا معنی خوشی ہے مشن کا معنی کاز اور موقف ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے حضور پاک کے تشریف لانے کی خوشی تو کافر مسلمان دونوں نے کی ہے لیکن مشن کو اپنایا صرف مسلمان نے زرقانی شروع المواہب اٹھائیے رسول اللہ پیدا ہوتی ہیں صحیبہ وادی جا کے ابو لہب کو بتاتی ہے عبد القزہ بن عبد المطلب رسول اللہ کا سکا چچا ہے پتہ چلتا ہے تیرا یتیم بھتیجا پیدا ہوا اس کا نام محمد رکھا گیا ہے
दाएं हाथ की शहादत वाली सबाबा उंगली उठा के सहाबा को कहते हैं इन्नी आतकतुक, मैंने तुम्हें आजाद कर दिया है इस खुशी में कि तूने मुझे भतीजे की खुशखबरी सुनाई है। भतीजा दुनिया में आया है, जश्न तो अबू लहब ने मनाया है, लेकिन मैं कुरान पाक को देखता हूँ। कुरान पाक बताता है तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अबला अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब व मरातुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। अबू लहब जो है अकेला जहन्नमी नहीं होगा, बल्कि इसका माल भी जहन्नम साथ जाएगा, इसकी औलादे भी जो काफिर हैं जहन्नम साथ जाएगी, इसकी बीवी भी जहन्नम साथ जाएगी। वमरातुहु हम्मालतल हतब, ये भी फैमिली जहन्नमी है। लेकिन अबू लहब को ये सजा क्यों मिली है? ये तो रसूलुल्लाह की पैदाइश पे खुशी करता है। जदीद दौर की बात करो, रसूलुल्लाह की पैदाइश में चराहा कर देता है, रसूलुल्लाह की पैदाइश में दिल को बाहर बहार करता है, रसूलुल्लाह की पैदाइश की खुशी में जश्न मनाता है। मुझे कुरान पाक, हदीस पाक, तफासीर मुबारका, सहाबा के अकवाल, उम्मत की तारीफ बताती है, नहीं नहीं, अबू लहब ने जश्न तो मनाया है, मिशन को ठुकराया है, जश्न तो मनाया है, ईमान को छोड़ दिया है, जश्न तो मनाया है रसूलुल्लाह के लिए नहीं, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह के लिए। लेकिन जब ये मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह बनता है, अबू लहब छोड़ देता है, तो मुझे एक बात तो समझ आई ना कि जब रसूलुल्लाह दुनिया में आए, जश्न नहीं मिशन की जरूरत, खाली जश्न है तो अबू लहब कामयाब होता। नहीं नहीं, एक शख्स मैंने देखा है, ये मिशन अपनाने वाला है, कुरान पाक उसके लिए कहता है फसल यस्रुहु लिल्युस्रा, सिद्दीक को जन्नत में खुदा मिल जाए। फसल यस्रुहु लिल्युस्रा, इसके लिए जन्नत का रास्ता आसान करूंगा। ये कुरान पाक ने सिद्दीक को मकाम दिया है। कुरान पाक बताता है वल्लजी जाअ बिस्सिद्दीकी वसद्दक बिही उलाइका हुमुल मुत्तकून, हुजूर सच्चे बनकर आए हैं, सिद्दीक सच्चे ने तस्दीक की है, मुत्तकियत और तकवा इन्हीं में बंद है, क्यों? इसने मिशन को अपनाया। तो आज भी मिशन अपनाने की जरूरत है, खाली जश्न की बात मत कर। अच्छा, एक और बात भी समझिए, रबीउल अव्वल का महीना है, हुज़ूर पाक के सलातो व सलाम की हर शख्स सलामी पेश करते हुए कहता है हुज़ूर पाक की आमद है, जश्न आमद मुस्तफा, मुबारक आमद मुस्तफा, हुज़ूर पाक आए हैं, हुज़ूर का आना मुबारक है। मैं पूछता हूँ, तुमने सिर्फ आने को देखा है? रबीउल अव्वल की हैसियत सिर्फ आमद की नहीं है, राष्ट्र की भी है, सिर्फ आने की नहीं है, जाने की भी है। या इसी दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी महीने आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर दुनिया से आए हैं, 63 साल पूरे करके दुनिया से गए भी तो है ना। उस दिन एक आदमी ने कहा हमें आने की खुशी है, मैंने कहा मैं तुम्हारी खुशी पे एतराज नहीं करता, लेकिन एक बात तो देवबंद की वजह से अपने मौकफ के खुल के कहूंगा, रसूलुल्लाह दुनिया से रुखसत हुए हैं, 12 रबीउल अव्वल का दिन था, ये तो वो दिन है जब उमर फारूक भी हैं, उस्मान और अबू बकर सिद्दीक भी हैं, हजरत उमर फारूक सिद्दीक अकबर के पास पहुंचे हैं, ए अबू बकर मुझे शिकायत है, अबू बकर पूछते हैं उमर बता तुम्हें किससे शिकायत है, मुझे उस्मान इब्ने अफ़ान से शिकायत है, वो उस्मान तो सहाबी है, उस्मान तो नबी अलैहिस्सलाम का दामाद है, उमर तुझे उससे क्या शिकायत है, उसने तेरा कौन सा दिल दुखाया है? हजरत उमर कहते हैं मैं उस्मान के सामने से गुजरा, मैंने उस्मान को सलाम किया है, सलाम का जवाब उस्मान ने नहीं दिया, हक्कुल मुस्लिम अल मुस्लिम खमसुन रद्द सलाम, हुजूर ने 5 हक मुसलमान के बताए हैं, पहला हक तो सलाम का जवाब देना है, मुझे उस्मान ने जवाब नहीं दिया। सिद्दीक अकबर हजरत उमर का हाथ पकड़ के उस्मान के पास पहुंचते हैं, ए उस्मान बता उमर तेरा साथी नहीं है? हाँ साथी है, दोस्त नहीं है, दोस्त है, अच्छा नहीं है, अच्छा है, अपना नहीं है, नहीं अपना है, फिर बता तुझे इससे कौन सी नाराजगी है? मुझे कोई नाराजगी नहीं है। उमर तो कहते हैं मैंने सलाम किया है, उस्मान जवाब नहीं देते, तुझे तो हक था तो सलाम का जवाब देता, तूने जवाब क्यों नहीं दिया है? डेरा के लोगों दिल पे हाथ रख के हजरत उस्मान इब्ने अफ़ान का जवाब सुनिए, फरमाया मुझे तो नहीं पता इसने सलाम किया है। हजरत उमर कहने लगे जब तुम उस टीले पे बैठे थे मैंने तुम्हें देख के सलाम किया है, तुम मुझे देखता रहा फिर भी जवाब नहीं दिया। हजरत उस्मान की आंखों से आंसू है, अच्छा वो तो रसूलुल्लाह के बाद का हम लिए बैठा,
हमें वफात नबी में उस्मान इतना मखमूम है, सलाम उमर पता नहीं चलता। तो खुशी की बात करता है, तू जश्न की बात करता है, तू मसरत की बात करता है। तेरा जिगरा है, मेरा जिगरा तो नहीं है। जिस दिन खुशी भी हो, जिस दिन गमी भी हो, फिर गमी को तरजीह हुआ करती है। अगर सिर्फ खुशी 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 की बात करते हो, मैं एक कदम बढ़ के कहता हूं, 10 मुहर्रमुल हराम को हर आदमी गमी का दिन बताता है। क्यों? नवासे रसूल को मजलूमन मैदान करबल में शहीद कर दिया गया है। मैं भी मानता हूँ मजलूम शहीद हुए, गमी का दिन है। अगर किसी दिन में खुशी करना है तो फिर 10 मुहर्रमुल हराम में हजरत मूसा के 6 लाख कलश्कर 12 लाख फिरौनियों से निजात पाता है, फिर कर लो खुशी 10 मुहर्रम को। ये वो दिन है जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक तबलीग की है। एक वक्त आता है वो मकर करके हजरत नूह के सामने है, बाप कहीं मानते 950 साल का अरसा गुजर गया है। हजरत नूह गुस्से में आकर अल्लाह से अर्ज करते हैं, वकाल नूह रब्बी ला तज़र अल अर्द मिन अल काफिरीन दज्जारा, अल्लाह इन काफिरों का एक बस्ता घर भी जमीन पे मत छोड़िए। इतनी बड़ी बद्दुआ आपने क्यों की है? हजरत नूह कहते हैं, इन्नका इन तज़रहुम युदिल्लु इबादता वला यलिदु इल्ला फाजिरन कफ्फारा। मैंने 950 साल तक इनकी औलादों को देखा है, इनके अबाव अजदाद को देखा है, इनके रहन सहन को देखा है, तहजीब व तमद्दुन को देखा है, दिन रात को देखा है, उठना बैठना चलना फिरना आने जाने को देखा है। मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूँ, ये ईमान लाने वाली कौम नहीं है। अल्लाह इसका एक बंदा भी जमीन पे मत बचाइए, एक आदमी भी जमीन पे मत मौजूद रखिए। क्यों? अगर आपने छोड़ दिया, इन्नका इंतज़र हूँ युदिल्लु इबादता, ये तेरे बंदों को गुमराह करेंगे। फाजरन कफारा, अगर इनके पेट से औलाद भी निकलेगी, इनकी बीवियों के वतन से बच्चे भी बाहर आएंगे, बेईमान बन के आएंगे, खताकार बन के आएंगे, काफिर बन के आएंगे, नाफरमान बन के आएंगे। हजरत मूसा हजरत नूह इतने गुस्से में है, अल्लाह कबूल करते हैं, फारत तंदूर तंदूर फट पड़ता है, पूरी दुनिया में सैलाब आ जाता है। हत्ता के वक्त यह है कि एक नूह अलैहिस्सलाम का बेटा सामिया किनान है, गालिबन का नाम उसका किनान है, किनान बेटा है, वो उस कश्ती में नहीं बैठता जिसमें हजरत नूह है। वो बेटा कहता है, सहाबी इन जबल पहाड़ पे जला जाऊंगा, पहाड़ की चोटियां मुझे निजात दे देगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, फहाल बैनहुम अलमौज वकान मिन अलमुग़रकीन, एक मौज आती है, नूह का बेटा किनान गर्क हो जाता है। हजरत नूह कहते हैं, अल्लाह ये तो मेरा बेटा था। फरमाया, इन्नहु लैसा मिन आलिक, तेरा बेटा तो हो नहीं सकता। इन्नहु अमलुन गैर सालिह, बेईमान आदमी है, अमल खराब है। इतने गुस्से का आलम है। ये दिन है जब हजरत नूह कश्ती में है, फिर 6 महीने कश्ती पानी में रहती है, अब खुराक भी देते हैं, नींद भी करते हैं, सफर भी करते हैं। 6 माह के बाद ये कश्ती गई है तो कुरान पाक बताता है, फस्तवत अल जूदी, ये जूदी पहाड़ पे गई है, कश्ती रुक जाती है। ये दिन 10 मुहर्रम का है, तो कर खुशी ना कि नूह का बेड़ा पार लगा, कर ना खुशी नूह का बेटा नूह का बेड़ा पार लगा है। कहेंगे नहीं नहीं, ठीक है खुशी की बात तो है, लेकिन नवासे रसूल शहीद है, हम खुशी नहीं करते। 10 मुहर्रम गमी का दिन है, अच्छा अच्छा ये बात है। तो हजरत इब्राहिम जैसे पैगंबर भी हैं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नमरूद जैसे काफिर ने कितने किलोमीटर लंबी आग में डाल दिया है, हजरत इब्राहिम उसी में है, समझते हैं जल जाएंगे, जल के नऊज़ुबिल्लाह कोयला बन जाएंगे, लेकिन हजरत इब्राहिम वहां से बिल्कुल साफ सुथरे वापस निकलते हैं, वो आग गुले गुलजार बन चुकी है। ये दिन भी 10 मुहर्रम का है, क्या खुशी ना हजरत इब्राहिम को निजात मिली है। नहीं करेंगे, क्यों ना बाबा, नवासे रसूल शहीद हुए हैं, हम इस दिन खुशी नहीं करते तो ये सारी खुशियां तुम्हें नजर नहीं आती। अच्छा एक और वाक्य भी देख ले, ये हजरत सारे सलाम है, काफिर कौम आती है, उनमें एक काफिर का नाम किदार इब्ने सालिफ है। किदार इब्ने सालिफ को कुरान ने सूरत शम्स में अशका कहा है, इज़िन बास अशका, वो बेईमान आता है, हजरत सालिफ से कहता है, कैसे पैगंबर हो, मौजजा दिखाओ। हजरत सालिफ अल्लाह के हुक्म से पहाड़ को इशारा करते हैं, पहाड़ ऊंटनी की तरह एक ऊंट को जन्म देता है, बच्चा भी साथ है। फकाल लहुम रसूलुल्लाह नाकतुल्लाह वसुक्याहा, वो खाना भी अपने साथ पहाड़ से लेकर निकल आती है। कौम सारे जो है ये जलील और ख्वार हो जाती है, हजरत सारे जीत जाते हैं। 10 मुहर्रम का दिन है, करना खुशी
नहीं करेंगे। नवासा रसूल शहीद है। अच्छा, हजरत यूनुस कौम से निकले हैं, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को कौम उठा के मछली में डाल देती है, मछली के पेट में चले जाते हैं, मछली के पेट में 40 दिन गुजारते हैं। कौम कहता है फइन फलौला इन कान मिन अल मुसब्बिहिन लबी सइला लबी सफी बदनी इला यौम युबअसून, कयामत तक वही रहते। लेकिन अल्लाह की तस्बीह पड़ी है, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिन अज़्ज़ालिमीन, यह तस्बीह पड़ी है। निजात मिलती है। यह दिन भी 10 मुहर्रम का है, करना खुशी नहीं बाबा, नवासे रसूल शहीद हुए हैं। अच्छा जरा आगे चलते हैं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हैं। उस वक्त हजरत ईसा के दुश्मन जो ईसाई है उनमें एक चरम पोलस है, ये पोलस का सरदार और इसकी गिरोह के जो सरकर्दा थे हजरत ईसा को गिरफ्तार करने के लिए आते हैं। हजरत ईसा के लिए हथकड़ी और बेड़ी उठाई हुई है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह फरमाते हैं वमा कतलूहु वमा सलबूहु वलाकिन सुब्बिहा लहुम, हजरत ईसा को पकड़ने काफिरों का कमांडर इन चीफ आता है, अल्लाह ने ऐसा काम किया है, कमांडर इन चीफ की शक्ल हजरत ईसा वाली बना दी है, पर रफअल्लाहु इलैहि, हजरत ईसा को जिंदा फरिश्ते आसमान पे उठा के दे गए हैं। अब लोगों ने देखा ईसा कहां है, अपने कमांडर इन चीफ को पकड़ा, फांसी पे लटका दिया। वो कहने लगा नाना बाबा मैं तो तुम्हारा बड़ा हूं, मैं तो तुम्हारा लीडर हूं, मैं तो तुम्हें लेके आया था, ईसा को फांसी पे लटकाएंगे, मुझे तो मत पकड़ो, दबोनी दबोनी मुझे तो छोड़ो, मुझे क्यों पकड़ते हो। लेकिन शक्ल तो उस जैसी बन चुकी थी, अल्लाह ने चाल के जवाब में बदला देना था। वो काफिर फांसी पे चढ़ जाता है, हजरत ईसा निजात पाके चले जाते हैं। 10 मुहर्रम का दिन है, करना खुशी नहीं करेंगे, नवासा रसूल शहीद है। अगर नवासा शहीद हो जाए, नवासा दुनिया से चला जाए, तो इतनी खुशियों के बावजूद भी तो उस दिन को खुशी का दिन नहीं कहता। इमाम अंबिया दुनिया से रुखसत हुए हैं, मैं कैसे जिगरे से खुशी का दिन कहूं, मैं कैसे जिगरे, मैं हैरान हूं तेरी खुशी पे, तो कैसा मुसलमान है। हलवा खा के बात करना दीन नहीं होती, सर कटवा के बात करने वाले को मुजाहिद कहते हैं। ये कैसा दीन है, ये कैसी खुशी है। हाँ, मुझे उस दिन एक आदमी ने शेर पढ़ के कहा कि निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदे रबीउल अव्वल सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं, इस गरीब शेर के अंदर वो शायद कहता है कि रबीउल अव्वल का महीना हजारों ईदों से अच्छा है, रबीउल अव्वल का महीना ईद से ज्यादा खुशी के काबिल है। क्यों? सरकार मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए हैं सिवाय इब्लीस के, जहां में सभी तो खुशियां मनाते हैं, शैतान ना खुश है, बाकी सारे खुश है। नादान शायर, तूने दशक पहलू देखा है, तस्वीर का एक रुख देखा है, जरा दूसरा रुख भी देख। हजूर की वफात होती है, सिद्दीक होश को बैठते हैं, हजरत उमर तलवार लेके कहते हैं हजूर फात नहीं हुए, उस्मान सलाम का जवाब नहीं देता, हजरत अली जैसा आदमी अब्बास के पास पहुंच जाता है, अब क्या करेंगे, सहाबा परेशान है, कोई समझ नहीं आती, मदीना में कहां बरपा है, आमना के दुर्र यतीम का जनाजा भवा उठा है, सहाबा कराम में एक सहाबी देख के दुनिया से रुखसत हो जाता है, पुराने जमाने का हार्ट अटैक का शिकार हो जाता है, सहाबा परेशान है। हजरत फातिमा कहती है अनस बताओ नबी पे अपने हाथों से मिट्टी कैसे डालोगे, जिस नबी को तुमने अपने हाथ में हाथ देके इमाम माना है। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का आलम यह है, रोते रोते अपने बाप सिद्दीक का दामन थाम लेती है, अबू क्या मामला है, वो नबी जिसे सुबह आंख खोलती तो सबसे पहले आयशा दीदार करती थी, हजूर वापस आते घर में सबसे आखिरी दीदार हजरत आयशा करती थी। ये वो वक्त है, अब्बा कहां गए हैं, मेरे खावंद कहां है, सिद्दीक पर सौ के मकाम से आते हैं, कंबल वजा रसूलुल्लाह हजूर के चेहरे को चूमते हैं, फिर कहते भी अभी अंदर अम्मी कितना इज्जत में जिता, सिद्दीक जैसा आदमी अकेले तौर पे पूरे सहाबा के गम में तसल्ली देता है, सहाबा कराम गम से निजात है। तो कहते हैं इब्लीस खुश होता है, तू कहते हैं इब्लीस, इस इब्लीस के सिवा बाकी सारे खुश हैं, तो इब्लीस का फतवा नऊज़ु बिल्लाह सहाबा पे जाएगा। एक रुख मत देख, एक रुख की तरफ गौर मत कर, रसूलुल्लाह दुनिया से गए हैं, खुशी का दिन है, मानता हूं गमी को तरजीह हुआ करती, गमी को तरजीह है। और उस दिन एक आदमी ने लफ्ज ईद कहा, मैंने कहा पता नहीं किस मुंह से ईद कहते हो, बेटे की साल गिरा भी हो बाप उसी दिन फौत हो जाए ईद कहोगे, बताओ कहोगे, तेरा बेटा इमामुल अंबिया से बड़ा है। मैं ईद नहीं कहता, मैं ईद नहीं कहता, मैं ईद कहने देता हूं, मिलादुन नबी कहो, और बात है मैं हैरान हूं तू किस मुंह से ईद कहता है, मैं तो ईद नहीं कहता, ईद तो खुशी का दिन होता है, ईद तो एक दो ईदें हैं, ईद उल फितर ईद उल अजहा, फिर
कराची जैसा काम तू भी कर लेना। आले बिदत ने वहां ईद की नमाज पढ़ी है मिलादुन नबी के लिए, आप लारे गार्डन के पास है, वहां नमाज पढ़ी है, नए कपड़े पहने हैं। मैं तुमसे पूछ सकता हूं तो इस दिन खुशी करता ईद की नमाज पढ़ता है? हजरत पाक अलैहिस्सलाम की जिंदगी में 63 बार ये रबीउल अव्वल आता है, मैं तो ये चीजें वहां नहीं देखता। सिद्दीक अकबर का दौर खिलाफत है, 2 रबीउल अव्वल आता है, वहां तो ये मामला नहीं है। उमर फारूक का 10 खिलाफत का 1 है, वहां तो ये मामला नहीं है। 2 उस्माने जिंदा होने का खिलाफत का दौर है, वहां ऐसा कुछ भी नहीं है। 4.5 तक ऐसी मुर्तजा की खिलाफत है, वहां कुछ भी नहीं है। 19 तक हजरत मुआविया बिन अबी सुफयान रज़ियल्लाहु अन्हुमा के दौर में ये दिन आता है, वहां तो कुछ भी नहीं है। 4 इमामों में इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम आजम अबू हनीफा, इमाम अहमद इब्ने हंबल, किसी की फिका में वहां कोई ईद मीद की बात ही नहीं है। तो कैसी बात करता है, ये ईद होती तो हजूर इस ईद के आकाम बयान करते, हजूर ने क्यों बयान नहीं किए? ये ईद होती तो हजूर इस ईद का आकाम, इस ईद का खुतबा बताते, हजूर ने खुतबा क्यों नहीं बताया? ये ईद होती तो आज के दिन इशराक न पढ़ा जाता, इशराक के नफल ईद के दिन तो नहीं पढ़ते, चाश के नफल ईद के दिन तो नहीं पढ़ते। अगर ये ईद होती तो आज में इशराक जायज क्यों है, चाश जायज क्यों है? कैसी ईद है, कैसी खुशी है? मुसलमान तो किसी और के हाथों खेल रहा है, नादानी में किसी और के हाथ चढ़ गया है। मैं ईद नहीं समझता, मैं ईद कहने वालों में भी है। मेरे भाइयों याद रखना, रबीउल अव्वल में दोनों पहलू, खुशी के पहलुओं में सबने बात की है, मैंने गमी के पहलुओं में बात की। हम जो बन वाले हैं ना, पूरा दिन पेश करते हैं, अधूरा दिन पेश करना हमारी आदत नहीं है। बहरहाल मेरे भाइयों, रसूलुल्लाह दुनिया से आए भी, दुनिया में आए भी है, दुनिया से गए भी है, तो अगर आने का जश्न है तो मिशन अपनाना, मिशन अपना। अब चले गए हैं, रसूलुल्लाह के मिशन को अपनाओ। आका इनामदार जो मिशन दे के गए हैं उस मिशन पर रहो। कुरान करीम में रसूलुल्लाह का मिशन बताया है, सूरत हशर आयत नंबर 7, मा आताकुम रसूलु फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। पैगंबर देता जाए तुम लेते चले जाओ, पैगंबर रोकता जाए तुम रुकते चले जाओ। ठीक है, हम आलो सुन्नत वल जमात हैं, हम दीन को पूरा मानते हैं। याद रखना, हमारा एक नाम मुसलमान है, एक नाम आलो सुन्नत वल जमात है। मुसलमान नाम हमें कुरान ने दिया है, मुस्लिमीन मुसलमान नाम कुरान ने दिया है, आलो सुन्नत वल जमात हुजूर पाक के फरमान ने दिया है। सूरत आले इमरान आयत नंबर 106, यौम तमयज़ु वुजूहुन वतस्वद्दु वुजूह। कयामत आएगी, लोगों के चेहरे काले भी होंगे, कयामत आएगी कुछ लोगों के चेहरे सफेद भी होंगे। ये आयत उतरती है, इब्ने अब्बास मौजूद हैं, अबू सईद खुदरी मौजूद हैं, अब्दुल्लाह इब्ने उमर मौजूद हैं। तफसीरें उठा ले, तफसीर दुर्रुल मंसूर में रिवायत मौजूद है, इब्ने कसीर में रिवायत मौजूद है, मदारिक की तंजील तंसीर तफसीर नफ़ी में रिवायत मौजूद है, तफसीर मजरी में रिवायत मौजूद है, तफसीर कुर्तुबी में रिवायत मौजूद है। यौम तमयज़ की आयत उतरती है, कयामत है, चेहरे काले हैं, चेहरे सफेद हैं। सहाबा पूछते हैं कौन लोग होंगे जिनके चेहरे काले भी हैं, कौन लोग होंगे जिनके चेहरे सफेद भी हैं? हुजूर पाक ने फरमाया जिन लोगों के चेहरे काले होंगे हम आलुल बिदअ व ज़लाला व आलुल बिदअ होंगे, वो गुमराह होंगे। जिनके सफेद होंगे हम आलुल सुन्नत वल जमात। मेरा नाम तो आलुल सुन्नत वल जमात इमामुल अंबिया ने दिया है। अच्छा फिर सुने, हम आलुल सुन्नत वल जमात क्यों है? आलो सुन्नत कमाना नबी वाले, अल जमात कमाना सहाबा कराम वाले। हम लोग नबी और सहाबा वाले क्यों हैं? नबी के बाद बाज लोग कहते हैं सहाबा की क्या जरूरत है, हजूर ही तो काफी है, बस नबी काफी है, सहाबा की क्या जरूरत है? इसलिए तो कोई अपने आप को सिर्फ आलो सुन्नत कहता है। मुझे निशान नहीं करने के ये समझते हैं सारे। आलो सुन्नत वल जमात, हमने वल जमात साथ क्यों कहा है, बल्कि हजूर ने साथ क्यों बताया है? आल सुन्नत वल जमात, नबी को भी मानो सहाबा को भी मानो, क्या सिर्फ नबी का मानना काफी नहीं था? मेरे भाइयों याद रखना, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के आमाल दो तरह पे मुनकसिम है, दो तरह पे तकसीम है। एक वो आमाल है जो हजरत पाक अलैहिस्सलाम ने बतौर मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला किए हैं, एक वो आमाल है जो हजरत पाक ने बतौर मोहम्मद रसूलुल्लाह किए हैं। तवज्जो, इनकी बात मैं वामी लहजे में ढालूंगा, तवज्जो कामिल। हजरत पाक की जिंदगी के दो अकसाम हैं, एक किस्म बतौर मोहम्मद
साहब और कौमी कराते हैं। आप कहेंगे कैसे, हमारे बाकी सलाम ने नमाज रोजा हज जकात तो खुद ने किया है, सहाबा को भी कराया है, बतौर मोहम्मद रसूलुल्लाह है, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह के कौम से काम है। सबसे पहले मिसाल के तौर पे हजरत मोहम्मद को कलमा पढ़वाते थे, फरमाते थे लोगों पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह इन्नी रसूलुल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई खुदा नहीं, मैं अल्लाह का रसूल हूँ। अब कोई आदमी कहे मैं तो नबी के लफ्जों वाला कलमा पढ़ूंगा ला इलाहा इल्लल्लाह इन्नी रसूलुल्लाह, बताओ मुसलमान रहेगा? अच्छा कोई आदमी कहता है मसला व सुलासा व रुबा, चार बैत वक्त बीवियां रख सकते हो ज्यादा नहीं, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम है 11 शादियां करते हैं। अब कोई आदमी कह दे मैं भी 11 शादियां करूंगा, बताओ उसका निकाह निकाह रहेगा? औलाद वलदुन निकाह होगी? तुम्हारा तो निकाह नहीं वलदुन ज़िना होगी। क्यों? हुज़ूर ने तो किया। अच्छा कोई कहे बाबा हुज़ूर ने सौमुल विसाल का रोजा रखा है 6-6 दिन मुसलसल, मैं भी रखूंगा, बताओ कोई रख पाएगा? रख पाएगा? साहबा ने रखा था हुज़ूर ने छुड़वा दिया। अय्युकुम मिस्ली अल्लाह यतीमुनी वयस्किनी, तुम मेरे बराबर कैसे हो सकते हो? अल्लाह मुझे तुम्हें बगैर दिखाए खिलाता है, बगैर दिखाए खिलाता है, छुड़वा दिया था। अब कोई कहे मैं भी करूंगा, कहेंगे नहीं नहीं। अच्छा हज़रत पाक अलैहिस्सलाम ने सफर किया है मेराज का, अब कोई कहे सुन्नत है मैं भी करूंगा, चल सकेगा? जा सकेगा? अच्छा कोई आदमी कहे बगैर निकाहों के शादी करूंगा, बगैर गवाहों के शादी करूंगा, गवाह नहीं होंगे। क्यों? हज़रत पाक ने हज़रत ज़ैनब बिन्त जाहश रज़ियल्लाहु अन्हा से कन्हा से की है। हम कहेंगे ना बाबा तेरे लिए नहीं है, खालिसतन लक मिन दूनिल मुमिनीन, सिर्फ नबी के लिए मोमिन के लिए नहीं है। तो दो काम हुए, एक वो काम जो बतौर मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह किए जो मैं मिसालें दे चुका हूँ, एक वो काम जो बतौर मोहम्मद रसूलुल्लाह किए। हजरत आप ने फरमाया लोगो याद रखना, मैं इसी जगह पे आऊंगा आपका जहन ले जाता हूँ। लोगो यहूदी 71 फिरकों में थे, खत्म हो गए। ईसाई 72 फिरकों में थे, खत्म हो गए। तुम 73 फिरकों में चले जाओगे, सारे जहन्नम जाएंगे, जन्नत जाएगा। गुनिया और नसीम की रिवायत है तफर्रकत यहूद अला हिदा व सबीन फरक व नसारा अला सिरतैन व सबीन फरक व अंतुम अला सलासिन व सबीन फरक कुल्लुहुम फिन्नार इल्ला मिल्लतुम वाहिदा, एक जमात जन्नत जाएगी। मानिए या रसूल अल्लाह कौन लोग होंगे? 72 जहन्नमी, एक ही जन्नत जाएगा। फरमाया मा अना अलैहि व असहाबी, जो मेरे उस तरीके पे अमल करेगा जिस पर मैं अपने सहाबा के साथ हूं। असहाबी ये वाऊ मा के माने में है, विद WITH विद, उस तरीके पर जिस पर मेरे सहाबा मेरे साथ है। जा अलबर्त वल जुब्बात माल जुब्बात मफूल मा हो, तलबा समझते हैं, उस तरीके पर होगा जो मेरे साथ सहाबा होंगे उस पर अमल करेगा। हमने देखा हजूर ने इन्नी रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ा है, सहाबा साथ नहीं है, हमने छोड़ दिया। मेराज का सफर किया है, सहाबा को नहीं कराया, छोड़ दिया है। हमने देखा सौमुल विसाल का रोजा रखा है, सहाबा को हुक्म नहीं दिया, हमने छोड़ दिया है। हमने देखा तअद्दुद अज़वाज से निकाह किया है, सहाबा को नहीं कराया, हमने छोड़ दिया है। जब हमने ये देखा फिर उस तरीके पे चलेंगे जिस पर सहाबा साथ होंगे। इसलिए हजूर ने फरमाया हम आल सुन्नत वल जमाअ, कामयाब वो होंगे जो नबी वाले और सहाबा के तरीके वाले पे। सिर्फ नबी वाले पे नहीं, सिर्फ नबी वाले पे नहीं, इन्हीं सहाबा इकराम के रास्ते पे भी होना चाहिए। अच्छा एक और बात करो, तवज्जो है? उसकी वजह यह है कि बयान में नारा लगता है लोगों का ज़हन खत्म हो जाता है। ठीक है, नारे बहुत लग चुके हैं, मौलाना उस्मानी साहब ने बड़े प्यारे नारे लगवाए हैं, अब तवज्जो रखो। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के लिए वल जमात हुज़ूर ने साथ फरमाया, सहाबा की जरूरत क्यों है? तवज्जो, हुज़ूर पाक ने फरमाया आपकी तवज्जो होगी समझ आएगी। मुत्तहिम मालिक में रिवायत है तरक्तु फीकुम सकलैन लन तज़िल्लू मा तवस्सक्तुम बिहिमा किताबुल्लाह व सुन्नत नबीही औ कमा क़ाल, लोगों
सुन्नत नबी ही उसके नबी की सुन्नत है। अल्लाह का कुरान और नबी की सुन्नत तुम में छोड़ी है, तुम उसे मजबूती से थामे रखो। मुसलमानों बताओ, जब 1400 साल पहले हजूर फरमा रहे थे तरक्तु फीकुम, तुम्हारे अंदर छोड़ी है, ये तुम्हारे अंदर बने लोग कौन थे? कौन थे? सहाबा। सहाबा कराम में हजूर ने कुरान बिछोड़ा है, सहाबा कराम में हजूर ने सुन्नत बिछोड़ी है। हम निवाल सुन्नत वल जमात नाम रखते हैं। याद रखो, हमारे उस्ताद मोहतरम हुज्जतुल्लाह फिल अर्ज़ हजरत अल्लामा अली शेर हैदरी शहीद रहमतुल्लाह तआला ने फरमाया करते थे, सहाबा वो संदूक है जिसमें ये दो हीरे पड़े हुए हैं, कुरान और सुन्नत। सहाबा वो संदूक है जिसमें ये हीरे पड़े हुए हैं। अल्लामा की जुबान में एक बात कहूं, फरमाते थे लोगों, जो आदमी संदूक की चोरी के लिए आएगा वो संदूक का दुश्मन नहीं होगा, अंदर के हीरों का दुश्मन है। पर एक आदमी तेरी दुकान के शत्रु को तोड़ता है, तेरी दुकान के शत्रु का दुश्मन नहीं है, अंदर पड़े हुए बैलेंस का दुश्मन है, अंदर पड़े हुए चीजों का दुश्मन है। इस्लाम वो संदूक है, सहाबा वो संदूक है जिसमें कुरान और सुन्नत पड़े हुए हैं। आज सहाबा पे बोलने वाला कुरान और सुन्नत पे बोलने वाला, सहाबा पे हमला करने वाला कुरान और सुन्नत पे हमला करने वाला है। क्यों? उसे संदूक से नहीं, अंदर से पड़े हुए हीरों की हमले। अच्छा, इसलिए हमने नाम रखा है बल जमात। सुन्नत नबी से लेंगे, अमल सहाबा से लेंगे। मेरे सहाबा ने अमल कैसे किया है, फिर सहाबा। और याद रखो, सहाबा कराम वो लोग हैं, अल्लामा ज़ाबी फरमाते हैं, हियल मुकंतरा तसिल उम्मत इला नबुव्वा, वो पुल है जो उम्मत को नबुव्वत से मिलाती है। एक पुल हो दो शहरों को मिलाता है, एक पुल हो दो इलाकों को मिलाता है, पुल तोड़ दो रास्ता टूट जाता है। सहाबा वो है जो उम्मत को नबुव्वत से मिलाते हैं, सहाबा को हटा दो रास्ता टूट जाता है। और मेरे भाइयों याद रखना, एक वलीउल्लाह का वाक्य मैंने पढ़ा है, उसके दिल में ख्वाहिश पैदा हुई, ऐ काश मैं सहाबी होता, ऐ काश मैं सहाबी होता, रसूलुल्लाह की खिदमत करता, लबसल तो अन का दमई, हजूर के पांव धुलाता, अमसा मजहू, हजूर के पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास होता, कोई चीज की जरूरत आती हजूर की खिदमत करता। अब वलीउल्लाह कशफ में तंबी हुई, आलम कशफ में देखा हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक तांगे या एक सवारी पे सवार है, रसूलुल्लाह के साथ एक सहाबी भी बैठा है और ये बुजुर्ग के साथ बैठे, ये चढ़ रहे हैं चढ़ाई पे, चढ़ाई पे तांगा जा रहा है, जाते जाते अचानक तांगे में खराबी लाजिम आ जाती है और वो रिवर्स आता है, खतरा है कि कहीं आकर इनामदार गिर न जाए। इस बुजुर्ग के जहन में ख्याल आता है, जाऊं कोई आड़ ढूंढू, कोई पत्थर ढूंढू, कोई चीज ढूंढू, कोई दरख्त उठाऊं या कोई दरख्त का तना इसके नीचे, इसके पहिए के नीचे दूं ताकि रुक जाए, आका इनामदार को तकलीफ दो। फौरन छलांग लगाता है ये बुजुर्ग, पत्थर और आड़ की तलाश में जाते हैं। एक पत्थर ढूंढ के आते हैं तो देखा कि काफले वाले वो सवारी रुकी हुई है, अपनी जगह पे है। दिल में ख्याल आता है हुजूर का मौजजा होगा, अल्लाह ने तकलीफ नहीं होने दी। यकायक नजर पहिए पे जाती है तो अपने मौजजे का तसव्वुर ज़हन से खत्म हो जाता है। वो सहाबी रसूल जो हुजूर के साथ तांगे में बैठा था, वो तांगे में नहीं है, खुद अपने आप को नीचे रखा हुआ है पहिए। फिर से तंबीह हुई, इन्हें कहा देखो मैंने गलती की है, उस वक्त मैं होता मैं तो चीजें ढूंढने गया हुआ था, पत्थर ढूंढने गया हुआ था, सहाबी ने खुद अपने आप अपनी जान को आड़ बना दिया। सहाबा वो है, कहां से लाओगे इस जैसी ज़वात कुदसिया। मुहद्दिस जलील अल्लामा बिन नौफ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, लोगों सहाबा को छोड़ दोगे, बताओ वो आंखें कहां से लाओगे जिसने मदनी करीम का दीदार किया, वो हाथ कहां से लाओगे जिन्होंने हुजूर के हाथ में हाथ दे के बैत की है, वो पांव कहां से लाओगे जो जंगों में साथ चलते गए। ठीक है, इसीलिए हमने वल जमात साथ रखा है कि सहाबा इकराम का नाम भी आलो सुन्नत में साथ आ। हम सहाबा को छोड़ने वाले नहीं है, तकलीद और अदम तकलीद के लालच में सहाबा को छोड़ दे और कहेंगे कौले उमर हुज्जत नेस फहमे सहाबी हुज्जत नेस, हम नहीं मानते 20 रकात तरावी उमर ने बनाई है, 3 तलाक उमर से जारी हुई है, फला चीज इससे आई है, 2 जुमा की अजान उस्मान से आई है, नहीं मानते हम, वो नहीं है, हम बल जमात है। इसको भी एक बात कर दू, सुनना
عباس ابن ساریہ کی روایت رضی اللہ عنہ مشکات جلد اول 129 سے شروع ہوتی ہے 30 پہ ختم ہوتی ہے. باب آتے اعتصام بالکتاب والسنہ. حضرت عباس کہتے ہیں صلی بنا رسول اللہ, حضور نماز پڑھاتے ہیں ساتھ یوم حضور پاک نے نماز پڑھائی, ثم اکبر علینا بوجہ طریق, پھر نبی علیہ السلام ہمارے پاس اپنے چہرے کی طرف متوجہ ہوئے, فواذنا موتیتم بلیغا, بڑے پیارا بیان فرمایا, بڑے اچھا خطاب فرمایا, ذرفت منہا العیون, آنکھیں بہنے لگی, وجلت منہا القلوب, دل ڈر گئے, فقال رجل یا رسول اللہ کان ھذہ موتیتم ودین فوسینا, ایک شخص آگے ہو گیا, یا رسول اللہ ایسے لگتا ہے آپ دنیا سے جا رہے ہیں, الوداعی خطاب فرما رہے ہیں, فوسینا ہمیں وصیت کر دو, حضور نے فوراً وصیت کی, اوصیکم بتقوی اللہ, اللہ کا تقوی اختیار کرنا, والسماع والطاعہ, اپنے امیر مسلمان عادل امیر کی بات کو سننا اور اس کی بات کو ماننا, میری عادل حکمران کی شرط لگا یہ سمجھ جانا, والسماع والطاعہ, بات سننا اور ماننا, فإنه من يعش بعدي, اگر میرے بعد کچھ زمانہ تم زندہ رہے, فسيرى اختلافا كثيرا, بہت زیادہ اختلافات دیکھو گے, یا رسول اللہ جب اختلاف ہو جائے تو ہم کیا کریں, حضور نے فرمایا فسيرى اختلافا كثيرا, فعليكم بسنتي, میری سنت کو ماننا, وسنت الخلفاء الراشدين, ابو بکر, عمر, عثمان, علی المرتضی رضی اللہ عنہم کے طریقے کو ماننا, وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ عَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ تَمَسَّكُوا بِهَا, اپنے دانتوں سے پکڑ لینا, مضبوطی سے تھامے رکھنا, وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, نائی نائی بدعتوں سے بچنا, فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ, ہر نائی گھڑی جانے والی بات, جو دین میں نائی گھڑی جاتی ہے وہ بدعت ہوا کرتی ہے, وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ, ہر بدعت گمراہی ہوتی ہے, مسند احمد کے لفظ ہے, وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ, ہر گمراہی جہنم لے جاتی ہے, توجہ رکھنا, اس ایک رفوع کی حدیث میں میں ایک جملے کو بطور دلیل پیش کرنے لگا ہوں, فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ, حضرت پاک نے فرمایا میری سنت پہ عمل کرنا, خلفاء راشدین کی سنت پہ عمل کرنا, حضرت پاک نے اپنا نام بھی لفظ سنت سے لیا ہے, صحابہ کا کام بھی لفظ سنت سے لیا ہے, پتا چلا حضور کام کرے پھر بھی سنت, ابوبکر عمر عثمان علی کام کرے پھر بھی سنت, کیسے تین طلاق کو حضرت عمر کی بات کرتا ہے, کیسے بھی تراوی کو حضرت عمر کی بات کرتا ہے, یہ بھی تو حضور کی سنت ہے, دو اذانیں حضرت عثمان کے دور میں شروع ہوئی ہیں, حضرت عثمان سے پہلے جمعہ کی دو اذانیں نہیں تھی, لوگ کہیں گے بدعت ہے, بدعت نہیں ہے, وہ سنت الخلفاء, حضور نے فرمایا اس خلفاء کی سنت ہے, حضرت عثمان خلیفہ راشد ہے اس کی سنت ہے, اس لیے ہم نے آل و سنت رکھا ہے بل جماعت رکھا ہے, آل و سنت بل جماعت, ہم دین نبی سے رہتے ہیں, اس کی تشریح صحابی سے رہتے ہیں, ختم نبوت کے عنوان پہ بھائی اسلم نفیس بات فرما رہے تھے, آل و سنت بل جماعت کا اصول قادیانیت کو کافر اقلیت قرار دینے میں مدد ثابت ہوا, 7 ستمبر 1974 کو آپ کے اور ہمارے قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا مفتی محمود نے مرزا ناصر ملون کو جھنجھوڑا, مرزے تو اپنے دادے کو نبی مانتا ہے, دلیل کیا ہے, کہتے ہیں خاتم النبی جین, سورت عذاب آیت نمبر 40, خاتم النبی جین, حضور مور لگانے والے ہیں, میرے دادا پہ مور لگی, مفتی محمود نے کہا خاتم کا معنی مور ہوتا ہے, کہتے ہیں خاتم اللہ علی قلوبہم, خاتم کا معنی مور ہے, ہم نے خود دیکھا ہے, مفتی محمود رحمۃ اللہ نے پوچھا بتا قرآن تجھ پہ اترا ہے, نہیں, تیرے دادے پہ اترا ہے, نہیں, کس پہ اترا ہے, حضور پاک پہ, اور سنا کس نے, صحابہ نے, کہا اسی نبی اور اس صحابہ سے اس کی تشریح پوچھ لیتے ہیں, اس صحابہ بتاتے ہیں, ابو ہریرہ فرماتے ہیں مسند برزاز آیت اتری, حضور نے فرمایا خاتم النبی جین کا معنی ہے انا آخر الانبیاء, میں آخری نبی ہوں, انتم آخر الامم, تمہارے بعد کوئی امت نہیں, آپ سنت والجماعت کا اصول پکڑا کہ دین نبی سے لیا ہے, تشریح صحابی سے لے, آل سنت بل جمع, حکومت مجبور ہو گئی ہے مرزا ناصر کو کافر کلیئر کرا دینے, یہ اصول آ جائے نا کہ دین بندہ بتائے اس سے کوئی اس کی تشریح اپنے پیٹ والی مت کر, اللہ کے نبی اور اللہ کے نبی کے صحابہ سے دیکھا, فرقہ واریت ختم ہو جائے, فرقہ واریت ہے اسی لیے کہ ہم دین تو نبی سے لیتے ہیں, پرانے زمانے میں لوگ قرآن کا انکار کرتے تھے, حدیث کا انکار کرتے تھے, کافر ٹھہرے, آج کا کافر یہ کام نہیں کرتا, کہتے ہیں قرآن ہی صحیح کتاب ہے, جیسے وہ فرما رہے تھے محمد الرسول اللہ پڑھتے ہیں,
मिर्जाई देख लो, कोई और काफिर देख लो, पाकिस्तान में मुख्तलिफ तरह के आपको मॉडल्स मिलेंगे इन लोगों के। ठीक है, तो बजाय कुरान मानेंगे, हदीस मानेंगे, तशरीह अपनी करेंगे। अगर कुरान और हदीस, मैंने उस दिन हुकूमत वालों से कहा, मैंने कहा सुनो, तुम फिरका वारियत के खात्मा चाहते हो, हम भी चाहते हैं, आओ कानून बनवा दो, आयत कुरान की होगी तशरीह नबी से लेंगे, बात हदीस की होगी तशरीह नबी के सहाबी से लेंगे, फिरका वारियत खत्म हो जाएगी। खड्डा तो बनता ही तब है जब तुम आयत और हदीस तो कुरान हदीस से लेते हो, तशरीह अपने पेट की कर देते। जब अपने पेट की तशरीह करोगे तो फिर यही मामला बनेगा, फिर फिरका वारियत बनेगी। फिरका वारियत खत्म करनी है, दीन नबी से लो, तशरीह सहाबी से। साहबा आम तो नहीं है ना, ये तो वो है जिसके लिए कुरान कहता है फैन आमनु बिमिस्लि मा आमन्तुम बिही फकदी करो, इनके तरीके पे चलोगे तो हिदायत पाओगे। आगे अल्लाह ने लफ्ज़ फरमाया फैन तवल्लौ, तवज्जो, फैन तवल्लौ फइन्नमा हुम फी शिकाक, साहबा से तवल्ला करोगे तुम गुमराह हो जाओगे। तवल्ला किसे कहते हैं ये देख लो, मैं आपकी तरफ मुंह किए हुए हूं, इसे इकबाल कहते हैं, मैं बिल्कुल कमर फेर लो, इसे तवल्ला कहते हैं। फैन तवल्लो, साहबा से कमर फेरोगे, फैन नाम फी शिकार, तुमसे बड़ा बेईमान कोई नहीं। कुरान ने बता दिया है, तो दीन नबी से लो, तशरीह साहबी से लो, आज सुन्नत वल जमात फिरका वारियत को खत्म कर दिए। अच्छा मेरे भाइयों, में बात कर रहा था, हज़रत पाक अलैहिस्सलाम ने दुनिया में आए हैं, हज़रत पाक का मिशन अपनाने की जरूरत है। मिशन कैसे अपनाया जाएगा, सहाबा इकराम की सीरत हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। सहाबा की सीरतों को देखो, मिशन अपनाया जाएगा। एक दो बातें मकाम नबुव्वत की भी सुन ले। मकाम नबुव्वत ये हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के लिए भी है, बाकी अंबिया के लिए भी है। बाकी अंबिया भी नबी है, हुज़ूर पाक भी नबी है। बाकी अंबिया में और हुज़ूर में बड़ा फर्क है, बाकी नबी है ये नबीउल अंबिया है। नबी उसे कहते हैं जिसका कलमा उम्मतें पढ़े, नबीउल अंबिया उसे कहते हैं जिसका कलमा खुद नबी पढ़े। सुभान अल्लाह, तो नबी बने हैं ना, नबी बने। उस दिन मुझे एक शख्स ने कहा फैज़ुल्लाह अल मलाइका तस्जुदु लि आदम फसजदु, तमाम फरिश्तों ने सजदा किसे किया था, जोर से आ रहे हजरत आदम को, फरिश्ते जैसी हस्ती ने हजरत आदम को सजदा किया है। तुम कहते हो इमामुल अंबिया का रुतबा बड़ा है, हुजूर को तो फरिश्तों ने सजदा नहीं किया, हुजूर को तो नहीं किया, कैसे बड़े हैं ये, बड़े होते तो फरिश्ते इन्हें सजदा करते। कुरान कहते ले आदम, हजरत आदम को किया। मैंने कहा एतराज मुझ पे किया है, इसका जवाब भी मैं उसी तरह दूंगा। एतराज इन्हें तूने कुरान पढ़ा है, हम जवाब में भी कुरान पढ़ेंगे। सुनो फैज़ुल्लाह अल मलाइका तस्जुदु लि आदम, हजरत आदम को फरिश्तों ने सजदा किया, सिर्फ फरिश्तों ने सजदा किया। सिर्फ सजदा करना क्या है, एजाज है, इज्जत है। सिर्फ फरिश्तों ने इज्जत की है, तुमने कहा सबसे बड़े हैं, हजूर की इज्जत तुम इस तरह नहीं हुई। मैंने कहा जरा सत्य आजाद में आयत नंबर 56 पे इन्नल्लाह मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, अल्लाह फरमाते हैं लोगों वहां तो आदम को फरिश्तों ने इज्जत दी थी, मेरा नबी तो वो है, मैं दरूद पढ़ के खुद खुदा भी इज्जत देता हूँ, मेरे फरिश्ते भी दरूद पढ़ के इज्जत देते हैं, मेरे उम्मती हो तुम भी दरूद पढ़ के इज्जत दो। वहां सिर्फ फरिश्ते हैं, यहाँ खुद अल्लाह भी शामिल है। वहां सिर्फ फरिश्ते हैं, यहाँ उम्मत भी शामिल है। तू कैसे कहता है बड़ा नहीं, तू कैसे कहता है इज्जत नहीं है। याद रखना वो नबी है, ये नबी अंबिया, वो नबी है, ये इमाम अंबिया है। इमाम पे मैं अक्सर कहा करता हूं, इमाम वो होता है जिसके आगे तो आगे, जिसके आगे तो आगे राइट, बराबर भी कोई नहीं होता। पंजाब के एक जलसे में बात की, इमाम के आगे तो आगे लोगों का ख्याल नहीं करता, पिछू ही कोई नहीं होता, आगू आगू पिछू वो ख्याल नहीं होता ना। चार बच्चों का जहन था, इन्होंने कहा बाकी खामोश से शशो बन गए। इमाम के आगे तो आगे बराबर भी कोई नहीं होता। आदम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम सब पीछे हैं, हुजूर इमाम है। पता चला हुजूर के आगे तो आगे बराबर भी कोई नहीं है, आगे तो आगे बराबर भी कोई नहीं है। मुसल्ला नबुव्वत हुजूर के हाथ में है। उस्ताद इज़्ज़त मुकर्रम फरमाते थे अल्लाह ने मुसल्ला नबुव्वत हुजूर के हाथ में देकर कह दिया कि पूरे नबियों में इसके आगे तो आगे बराबर भी कोई नहीं है। और इसी मुस्तफा ने इमामुल अंबिया ने मरूक अबा बकर फल युसल्लिम बिन नफ
لا ينبغي لقوم فيه ابو بكر ان يؤم غيره. صدیق اکبر کو مصلی امت دے کے بتا دیا, صدیق کے آگے تو آگے امت میں برابر بھی کوئی نہیں. وہاں مصلی خدا نے دیا, یہاں مصلی مصطفیٰ نے دیا. تو خدا کے مصلی کا منکر ہو پھر بھی آخرت برباد ہے, مصطفیٰ کے حکم کا منکر ہو پھر بھی آخرت برباد ہے. امت کو اکٹھا کرنا ہے نا, مصطفیٰ کے دیے ہوئے مصلی کے امام کے پیچھے آ جا. آپ کہیں گے کیسے, ایک چھوٹی سی بات اگر ذوق ہے تو کر دو. ٹھیک ہے, اللہ نے امام بنایا حضرت پاک کو. اب کوئی کہے میں تو اس امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا, بتاؤ وہ نبیوں میں نبی رہے گا؟ رہے گا؟ کوئی کہ بتاؤ رہے گا؟ نہیں رہے گا. کیوں؟ اللہ کے امام کا انکار کیا ہے, نبی نہیں رہے گا. یہاں مصلی امامت مصطفیٰ نے دیا ہے, اس مصطفیٰ کے بنائے ہوئے امام کا انکار کرو گے امت ہی نہیں رہو. وہاں نبی نہیں رہتا یا امت ہی نہیں رہتا. اچھا ایک اور بات, ایک آدمی نے مجھے کہا میں نہیں مانتا امام, تو کیا ہوا؟ میں نے کہا تیری مسجد کی کمیٹی ایک آدمی کو امام مقرر کرے, تو کہ میں اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا, تو کمیٹی والے کہیں گے آپ دوسری مسجد میں تشریف لے. جو باقی انبیاء کو ایک ایک کر کے دیے ہیں, حضور کو اکٹھے دیے ہیں. میں نے صبح بھی کہا ایک گل ہوتا ہے ایک گلدستہ ہوتا ہے, گل کمانا ایک پھول, گلدستے کمانا سب پھولوں کا اکٹھا ہو جانا, سب پھولوں کا مجموعہ اور یکتا ہو جانا. باقیوں میں ایک ایک کمال ہے تو حضور میں سارے کمال ہیں, باقی میں کمال ہے تو حضور کمال میں اکمل ہے. حجت الاسلام والمسلمین مولانا محمد قاسم نلوسری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جہاں کے سارے کمالات تجھ میں ہیں, تیرے کمالات کسی میں نہیں مگر دو چار. تیرے کمالات میں نے کبھی تو کہا ہے پھولوں کا حسن حضرت یوسف کو مل گیا اور خوشبو میرے نبی کے پسینے میں رہ گئے. بات تو ایک ایک ہے. اچھا ایک اور بات بھی سنو, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی نے پوچھا آپ لوگ کہتے ہو تمہارا خاوند سب سے زیادہ خوبصورت ہے, ہم نے تو یوسف علیہ السلام کو دیکھا ہے. سورت یوسف بتاتی ہے حضرت یوسف کو مصر کے عورتوں نے دیکھا. وَقَطَّعْنَ أَيْدِيَهُنَّ وَقُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا إِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ. اپنی انگلیوں کو کٹوا دیا ہے, سیب کاٹ رہی تھی پتا نہیں چلا سیب کٹ رہا ہے یہ انگلی کٹ رہی ہے, اپنی ہاتھوں کو کاٹا. حضرت یوسف کے حسن کی چاشنی دیکھنے میں اتنی مہم تھی اتنی مشغول تھی کہ انہیں انگلی کٹنے کا درد بھی محسوس نہیں ہوا. اگر حضور پاک علیہ السلام کا حسن بھی کتنا ہے, حضور کے 63 سال کی زندگی میں 53 سال مکے کی زندگی, 10 سال مدینے کی زندگی, ہجرت سے قبل یا ہجرت کے بعد, بعثت سے قبل یا بعثت کے بعد, ایک دن بھی ایسا بتا دو جب انہیں دیکھ کے کسی نے ہاتھ کاٹا ہو. ایک دن بھی دکھا دو پھر حضور پاک علیہ السلام کی تو کس نے ہاتھ نہیں کاٹا, تو پتہ چلا زیادہ حسین حضرت یوسف تھے. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دو جواب دیے, ایک جواب تفصیل ایک جو ہے اجمالاً پیش کرتا ہوں. اجمالاً ایک جواب سنو, فرمایا لوگوں حضرت یوسف کو دیکھا تھا تو انہوں نے انگلیاں کٹوائی تھی, حضور پاک کو صحابہ نے دیکھے ہیں تو اپنی گردنیں کٹوا دی. سبحان اللہ, اجمالاً سن لو, اس کی تفصیل کسی اور موقع. ٹھیک ہے, اور دوسرا ایک تفصیلی جواب دیا. میں نے کہا وہاں انگلیاں کس نے کاٹی تھی؟ مصر کی عورتوں نے. حضرت ام عائشہ نے کہا فَلَوْ سَمِعُوا فِي مِصْرَ أَوْصَافَ خَدِّهِ مَا بَذَلُوا فِي ثُمِّ يُوسُفَ مِنْ نَقَدِ لَبَّامِ زُلَيْخَةَ لَوْ رَأَيْنَ جَبِينَهُ لَأَثَرْنَ مِنْ قَطِعِ قُلُوبِهِنَّ الْقَلِيلَةِ. مصر کی عورتوں نے حضرت پاک کے حسن کا چرچا نہیں سنا تھا, اگر حضور کے حسن کا چرچا سنتی حضرت یوسف پہ پیسہ لگانا فضول سمجھ لیتی. مصر کی عورتوں نے حضرت یوسف کو دیکھ کے اپنی انگلیاں کاٹی تھی, اگر حضور کو دیکھتی تو اپنے دل کاٹ لیتی. دل کیسے کٹتا ہے؟ دل کیسے کٹتا ہے؟ ہاتھ میں سیب ہوتا ہے, سیب ہاتھ میں پکایا جاتا ہے, ہاتھ کٹنا تو سمجھ آتا ہے, دل پہ سیب تو نہیں رکھا جاتا پھر دل کیسے کٹتا ہے؟ دل پہ سیب تو نہیں رکھا جاتا پھر دل کیسے کٹتا ہے؟ اما عائشہ نبی اور امام الانبیاء کا فرق بتانا چاہتی ہیں. میں اس شعر کی گہرائی میں جاتا ہوں, فرق بتانا چاہتی ہیں. میرے بھائیوں یاد رکھنا, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام
مرکز نبوت ہے، مرکز حسن ہے، مرکز اوصاف ہے۔ حضور سے نبوت نکلتی ہے، باقی انبیاء کو ملتی ہے۔ حضور سے حسن نکلتا ہے، باقی انبیاء کو ملتا ہے۔ حضور سے وصف نکلتے ہیں، باقی انبیاء کو ملتے ہیں۔ ایک مرکز ہوتا ہے، ایک دائرہ ہوتا ہے۔ پلکار سے اگر گول دائرہ کھینچو، ایک پلکار کی نوک رکھ کے پلکار کو گھمایا جاتا ہے، جس جگہ پلکار کی نوک رکھی جاتی ہے وہ مرکز دائرہ ہوتا ہے، پھر پلکار کا دائرہ بنتا ہے، اسے دائرہ کہتے ہیں۔ ایک دائرہ ہے، ایک مرکز دائرہ ہے۔ مرکز دائرہ پہلے بنتا ہے مرکز کی وجہ سے، پھر دائرہ بنتا ہے۔ مرکز نہ ہو تو دائرہ نہیں بنتا۔ مرکز پہلے بنتا ہے، دائرہ بعد میں بنتا ہے۔ مرکز کی وجہ سے دائرہ تخلیق ہوتا ہے، مرکز کی وجہ سے دائرہ بنا کرتا ہے۔ حضرت پاک علیہ الصلوۃ والسلام بھی دنیا میں مرکز نبوت ہے، مرکز تخلیق کائنات ہے، وجہ خلقت انبیاء ہے، وجہ خلقت انسانیت ہے۔ حضور کی وجہ سے نبیوں کو وجود ملا، حضور کی وجہ سے امت کو وجود ملا، حضور کی وجہ سے کائنات کے ذرے ذرے کو، بار و حر اباب کو، شجر کو اور بار کو اور ایک ایک چیز کو وجود ملا ہے۔ حضور مرکز ہے، مرکز رکز سے نکلا ہے۔ رکز خزانے کو کہتے ہیں، خزانے سے چیز نکلتی ہے باقی جگہ میں جاتی ہے، خزانے سے چیز کو بھرتی ہے باقیوں کے پاس پہنچتی ہے۔ چشمے سے پانی نکلتا ہے، باقیوں میں گھومتا ہے، چشمے سے نکلتا ہے، نہروں میں چلتا ہے۔ فرمایا حضرت پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے نبوت نکلی ہے، باقی انبیاء کو ملی ہے۔ حضور سے حسن نکلا ہے، باقی انبیاء کو ملا ہے۔ ایک تو یہ ہے، اب دوسرا ذرا جسم پہ آؤ۔ جسم میں بھی دو چیزیں ہیں، ایک مرکز بدن ہے، ایک شاخ بدن ہے۔ انسان کے جسم میں مرکز بدن اس کا دل ہوتا ہے، شاخ بدن اس کی انگلیاں ہوتی ہیں۔ لوگوں اگر دل مرکز ہے وہ حکم کرے میں اس پہ ہاتھ لگاؤں، میری انگلیاں یہاں آئے گی۔ دل حکم کرے میں اس پہ ہاتھ لگاؤں، مرکز بدن کی وجہ سے شاخ بدن یہاں آئے گی، مرکز کی تعمیل کرتی ہے شاخ بدن۔ مرکز بدن دل کہے گا، شاخ بدن وہ انگلیاں کام کرے گی۔ فرمایا اسی طرح حضرت یوسف جو تھے مرکز حسن نہیں تھے، شاخ حسن تھے۔ حضرت یوسف جو تھے مرکز دائرہ نہیں تھے، شاخ دائرہ تھے۔ حضرت یوسف مرکز نہیں ہے بلکہ حضور سے نکلنے کی وجہ سے مستقمل ہوئے ہیں، حضور کی وجہ سے بنے گئے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وجہ سے انہیں اتنا حسن ملا ہے، مصر کی عورتوں نے دیکھا تو اپنی انگلیوں کو کاٹا، لیکن جسے دیکھا تھا وہ شاخ نبوت تھی، جسے دیکھا تھا وہ مرکز نبوت نہیں تھا۔ فرمایا آؤ ذرا دل پہ بھی دیکھو، جسم میں بھی دیکھو۔ جسم میں بھی ایک مرکز بدن ہے، اسے دل کہتے ہیں، شاخ بدن ہے، اسے انگلیاں کہتی ہیں۔ انہوں نے شاخ نبوت کو دیکھا تھا تو شاخ بدن کو کاٹا تھا، مرکز نبوت کو دیکھتی تو مرکز بدن کاٹ دیتی۔ ہاتھوں سے زیادہ دلوں کو کاٹ دیتی، یہ مرکز نبوت ہے، مرکز حسن ہے۔ حضور سے نکلتا ہے باقی انبیاء کو ملتا ہے۔ اور یاد رکھنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات میں بہت ساری صفات ہیں۔ علامہ سرکانی نے لکھا ہے لم یحتلم قط، پوری زندگی احترام نہیں ہوا، لم یتناول قط، پوری زندگی جمائی نہیں لی، لم یقع علیہ الذباب قط، پوری زندگی مکی حضور کے جسم پہ نہیں بیٹھ سکی، لم یظہر بولہ علی عظمہ قط، حضور کا پیشاب مبارک کبھی زمین کے اوپر نہیں ہوتا تھا، زمین نکل لیتی تھی۔ کان اضافی قوم اعلی منہ، جب حضور کسی قوم میں بیٹھتے سب سے اونچے نظر آتے۔ وہ ینظر باللیل فی الظلم فی النهار، جس طرح دن میں دیکھتے تھے ویسے رات میں دیکھتے تھے۔ نبی علیہ السلام کے لیے کہا کان اذا ذلك يتلالا الجدر، جب حضور رسا کرتے تھے دیواریں روشن ہو جایا کرتی تھی۔ حضرت پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے انہوں نے کہا تنام عینہ ولا ینام قلبہ، حضور کی خصوصیت تھی نیند کے اندر آنکھیں صاف کرتی تھی، دل جاگا کرتا تھا، تبھی تو حضور کی جو خواب ہوتا تھا وہ وحی نبوت بن جایا کرتا تھا۔ نبی علیہ السلام کے لیے کہا، ان کا شک کے صدر ہوا، سینہ پھاڑ کے اللہ نے دھویا ہے، باقی نبیوں کے ساتھ نہیں ہوا۔ فرمایا ایک ایک نبی کو معراج ہوئی ہے، حضرت پاک کو بھی معراج ہوئی ہے، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت آدم، حضرت یونس، حضرت صالح، حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل، ایک ایک نبی کو معراج ہوئی ہے اپنے اپنے مقام تک۔ امام الانبیاء کو بھی معراج ہوئی ہے لا منتہا تک، فکان قاب قوسین او ادنا تک، عند سدرۃ المنتہا عندها جنۃ المأوی، ایک ایک جگہ تک حضور پہنچے ہیں جہاں جبرائیل جیسا امین الامت فرشتہ بھی رک جاتا ہے، رفرف قالین پہ حضور اکیلے جاتے ہیں۔ فرمایا حضور کے معراج میں باقیوں کے معراج میں سب سے بڑا فرق ہے، ایک ایک نبی معراج پہ گیا ہے، رب نے فرشتہ
आती है, जब हुजूर मक्का में है फिर बुराक सवारी आती है, फरिश्ता भी आया बुराक सवारी भी आई, आप इस पे बैठिए। हुजूर बैतुल मुकद्दस जाते हैं, फिर बैतुल मुकद्दस पे फरिश्ता भी साथ उड़ा है। हुजूर के लिए मेराज सुलम और मिरकात नामी एक सीढ़ी आई है, वो बतौर पुराने जमाने की चेयर लिफ्ट थी। हुजूर उस पे बैठे हैं, आसमानों पे गए हैं। जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम जैसा फरिश्ता भी एक जगह रुक जाता है, फिर भी हुजूर पाक के लिए अकेला सफर नहीं हुआ, फिर भी सवारी आई है, जिसे रफरफ कालीन कहते हैं। एक एक मौके पे अल्लाह ने मकाम अता किया है। मेरे भाइयों, जितनी भी मुस्तफा की तारीफ की जाए कम ही है। एक आदमी ने हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की मदह में 1000 शेर लिखे हैं और बाद में तुम्हें 4000 शेर लिखे, और शेर लिख के सबसे आखिर पे उसने एक शेर लिखा है जो खुलासतुल अशआर है। उसने क्या कहा? उसने कहा, देखो मुस्तफा, मैंने बहुत लिखा, मेरी आंखों की बिनाई चली गई, मेरे कान की सुनवाई चली गई, मेरे हाथ में लर्जा आ गया, लेकिन अभी तारीफ बाकी है। थकी है फिक्र रसान और मदा बाकी है, कलम है आबला का और मदा बाकी है, तमाम उम्र लिखा और मदा बाकी है, वर्क तमाम हुआ और मदा बाकी है। हुज़ूर पाक तो वो शख्स है रसी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुछ नहीं, उलमा देवबंद के मुफ्ती आजम मौला मुफ्ती मोहम्मद शफी उस्मानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि मारिफुल कुरान वालों के बेटे ने, हादी आलम नाम से तकी साहब के छोटे भाई ने एक किताब लिखी है, हादी आलम के नाम से तकरीबन 400 सफात का मुश्तमिल किताब है। हुजूर की तारीफ में ऐसे लफ्ज बोले हैं जिसपे एक नुक्ता भी नहीं है। हादी आलम एक नुक्ता भी नहीं है। जैसे भाई बात कर रहे थे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कोई नुक्ता नहीं है, ये हुजूर की खसूसियत है। बाकी अंबिया के कलमों में नुक्ता है, हुजूर के कलमे में नुक्ता नहीं है, खसूसियत है। पूरा हादी आलम किताब लिखी, एक नुक्ता भी नहीं है। उसे कहते हैं एक सहाबी आया, एक लिखो तो दो नुक्ते, सहाबी लिखो तो एक नुक्ते, आया लिखो तो दो नुक्ते। वो लिखते हैं एक हमदम की आमद हुई, एक हमदम की आमद हुई। मैंने सिर्फ शौक ताजा करने के लिए आपको एक लफ्ज बता दिया है, आप उस किताब को कभी पढ़ के देखें। तो हम जैसे कम फाम कम इल्म आदमी हुज़ूर पाक की शान क्या बुलंद कर सकते हैं, क्या बता सकते हैं। मैं सैयद अमीर शरीयत अताउल्लाह शाह बुखारी की जुबान में कहूँ, तारीफ मुस्तफा कैसी करूँ जिसकी तारीफ में खुद खुदा ने 23 साल में की। 23 साल में कुरान उतरा, 23 साल में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तारीफ की है, हम जैसा आदमी उसकी क्या कर सकता है। मैं एक बात करके बात को खत्म करूँ। यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के बाजार में बिक रहे हैं, बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े बर्गर फैमिलियां अपने पैसे और बैलेंस लेके आए हैं यूसुफ की खरीदारी में, हम वहां दाम लगाएंगे, हम पैसे देंगे। एक औरत एक सुई उठा के आ रही है, तेरी सुई के बदले यूसुफ मिलेगा, मुझे पता है मेरी सुई के बदले यूसुफ नहीं मिलेगा। फिर लगन काम क्यों कर रही हो, क्यों जा रही हो? कल कयामत में यूसुफ के खरीदारों का नाम रजिस्टर में खोला जाएगा ना, तो मेरा नाम भी उसमें आ जाएगा। हम कुछ नहीं कर सकते, आका नामदार के मद्दाहों में नाम आ जाए कल कयामत में, हमारी बख्शिश के लिए काफी है।